मैं डॉक्टर यशपाल, जो कि हमारा गुरु नानक हॉस्पिटल गोहाना अड्डा पे है, और हमारे पास गंभीर बीमारियों का इलाज किया जाता है, जैसे जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, शरीर में किसी प्रकार का भी दर्द हो, दमा, खांसी, सांस नजला हो, जो भाई कहीं भी ठीक ना हो रहा हो, एक बार आके मिलें और एक बार आके देखें। कई पेशेंट हमारे दूर दूर से आते हैं जो कि काफ़ी ठीक हो चुके हैं, जिनको आज पूर्णतः 100% आयुर्वेदिक दवाइयों से इलाज किया जाता है। और हमारा पता ये है, गुरु नानक हॉस्पिटल गोहाना अड्डा।